जय शिव शंकर। हिमाचल देवी देवताओं की भूमि रही है, तो दोस्तों कुछ ऐसे ही अनछुए और अनदेखे स्थान भी हैं जिन्हें हम सब देख नहीं सकते, और उन्हीं में से शायद ये भी एक मंदिर है शिव बाबा का, भोले बाबा का। ये देख रहे हैं, इसके साथ आईपीएच का भी एक दफ्तर है, लिफ्ट इरिगेशन जिसे हम कहते हैं, यहाँ से पानी सप्लाई होता है। ये देखिए बहुत ही खूबसूरत मंदिर बना है ये, और बिल्कुल नदी के बीचों बीच ये मंदिर बना है। चलिए और देखिए शिव बाबा जी की मंदिर, जो बहुत ही इसे शक्तिपीठ कहा जा सकता है। जिला सोलन के वगना घाट व ममली के बीच में गंबर नदी में स्थित ये बहुत ही अद्भुत और चमत्कारी मंदिर है दोस्तों। कहा जाता है कि ये जो शिवलिंग आप देखेंगे अभी, ये स्वयं से प्रकट हुआ है, ये स्थापित नहीं किया गया, ये किसी के द्वारा स्थापित नहीं हुआ, ये स्वयं से भगवान की कृपा से स्थापित हुआ है। और ये देख रहे हैं आप, यहाँ पे हवन के लिए भी बहुत अच्छा स्थान बनाया गया है, आप यहाँ पर आकर पूजा पाठ आदि कर सकते हैं, यज्ञ कर सकते हैं। ये नदी देख रहे हैं आप, देखिए बहुत ही सुंदर दृश्य है यहाँ पे, मनमोहक, आपको बहुत शांति मिलेगी। दोस्तों अब हम मंदिर के अंदर हम प्रवेश कर चुके हैं, और ये आप देख रहे हैं धूप बत्ती जली है, ये तो हमने ही जलाई है, हम भी थोड़ा बाबा पर बहुत मानते हैं, बाबा को, शिव भगवान को, जी को। ये देखिए फ्रेंड्स, दोस्तों यहाँ जो है ये शिवलिंग है, इसके ऊपर पानी गिरता रहता है 12 महीने, इस शिवलिंग के ऊपर पानी स्वयं से ही गिरता रहता है, यह है शिव कृपा। तो मतलब हैरान करने वाली बातें हैं कि हमेशा 24 आवर्स इना नागा यहाँ पे पानी गिर रहा है, 12 महीने यहाँ पे पानी गिरता रहता है। ये देखिए नदी, और ये लोगों ने गांव के स्थानीय जो लोग हैं बहुत अच्छे से बनाया मंदिर को भी इन्होंने, ये देखिए कुछ इस तरह से अंदर, बहुत छोटा मंदिर है लेकिन बहुत ही प्यारा और सुंदर मंदिर है, ये बहुत। अब हम मंदिर के दर्शन करने के बाद वापस, तो फ्रेंड्स यहाँ आना बहुत ही आसान है, कालका शिमला 4 लाइन के पास वाकना घाट एक स्टेशन पड़ता है, वहां से मात्र 12 से 15 किलोमीटर पर यहाँ स्थित मंदिर ये गंबर नदी पर स्थित है, और यहाँ पर आकर आप बाबा जी, भोले बाबा जी के दर्शन कर सकते हैं, और साक्षात इनसे आप आशीर्वाद स्वरूप अपनी मनोकामनाएं पूर्ण कर सकते हैं, अपने जीवन को सुधार सकते हैं, क्योंकि बाबा शिव शंकर, भोले बाबा सब पर मेहरबान रहते हैं। जय।